भारत का एक ऐसा मंदिर जो झुका हुआ है, वो भी पीसा की मीनार से भी ज्यादा झुका हुआ है। दरअसल ये मंदिर उत्तर प्रदेश के वाराणसी में मणिकर्णिका घाट पर गंगा नदी के किनारे स्थित है। रत्नेश्वर महादेव मंदिर, जिसे काशी करवट के नाम से भी जाना जाता है, और ये पीसा से भी 5 डिग्री ज्यादा झुका हुआ है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर को आज से 500 साल पहले राजा मान सिंह के नौकर ने अपनी माँ रत्नाबाई के लिए बनवाया था, जो कि बिल्कुल जमीन पर सीधा था। लेकिन जिस घाट में इस मंदिर को बनाया गया था, वो अचानक कोलैप्स कर गया, जिसकी वजह से ये मंदिर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में झुक गया। अगर इसकी हाइट को